भाई बहन सत पर जा रहे थे तभी वहां, फिर आने वाला चोर उसे बच्चे को वहीं फिर छुपा देता है। तभी फोन कट कर लड़की देखती है तो बच्चा किधर पैर भी नहीं दिख रहा था। कभी लड़की दूसरी जगह ढूंढने के लिए चले जाती, तभी चोर ने फोन कर कर अपना पार्टनर को बुला लेता। तभी वहां फिर उसका पार्टनर आकर के अरे भाई ट्यून तो बड़ा ही मल मारा है छोड़ बोलकर बुलाने लगता और इस लड़का का किडनी बेचकर हम रातों रात अमीर हो जाएंगे बुलाने लगता है। तभी वहां पर एक लड़का को लेकर उसकी बहन आ जाती और हिंदू लड़का लड़की ने इन्हें चोरों को पकड़ लेते। तभी इंश्योरेंस के साथ जो हुआ उसे देखने से पहले माँ के लिए सब लोग वीडियो को लाइक करते। तो आज देखते हैं प्यारे पापा के लिए कौन कौन वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करेगा बोलकर। दोस्तों असल में इस लड़का लड़की ने पुलिस ऑफिसर हुए रहते हैं, इस चोर को पकड़ाने के लिए अपना भाई को इस्तेमाल कैरन रहते।